but little does she know that we are anti-middle class Rakhi. हम वैसे वाले नहीं, ऐसे वाले भाई बहन हैं। कौन सी गुड न्यूज़ बताने वाली थी? बता। S.E. No. Oh my God. Who? I feel bad कि मेरी आपसे तेरा भला नहीं हुआ, but छोड़. This is about you, not me. But Akku, he really gets me. अब पता चला कि तेरा ये केचअप ऐप इतना बड़ा हिट क्यों बना. Just casual sex is like. I know, right? मेरी भी टक्कर हुई आज एक से. बिल्कुल not my type. Basically, not hot type, but good personality type. Or surprisingly, great sex. और से पहले I nailed this media interview for Ketchup. Panku was so stressed. और मेरा testosterone मुझे ललकारेगा, but no. मैंने काम और काम के बीच लक्ष्मण रेखा खींच दी. I've become so mature, sis. अच्छा, तभी तो तूने आज फोन नहीं उठाया. You know what? मैं सोच रहा था, I should start playing football again. I think I should face my fears. स्कूल में तो उसी से ट्रिगर होकर सुसाइड करने निकला था. फुटबॉल मतलब सीधा उसी पे. और कोई चीज नहीं मिली टू फेस योर फियर्स. We're gonna celebrate a very special day, and that is Raksha Bandhan. So, if you wish to send a special message to someone, to your brother or sister, or if you wish to dedicate, अरे यार एक्स्ट्रा ले लेना मेरे से. जिससे मीटिंग थी उसने वेन्यू चेंज कर दिया. Sir, how do I drive and change destination? Oh shit. इस बार भी. इस बार भी. Anyways, हम वैसे वाले भाई बहन तो है ही नहीं. हाँ, हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं. यार अक्कू, मैं सुबह ही वो गायत्री का वीडियो देख रही थी. So scary, man. She's just playing mind games. जब आएंगे तब देखेंगे. Till then, let them just cruise and stay out of our lives. But अगर वो यहाँ शिफ्ट हो जाए तो? मैंने अपने स्टेटस के बारे में उन्हें अभी तक कुछ नहीं बताया है. गायत्री will go mad यार. Obviously, गायत्री है. तू सब छोड़. रात को मिल और अपनी सामने राखी पार्टी करते हैं. ठीक है. अक्कू, अगर लाइफ ने मुझे लात मार दी ना तो तू मेरी रक्षा कर ले. हाँ, मेरी रक्षा कर ले from a lifetime of obesity. क्योंकि ये होने की संभावना है. अच्छा, अब राखी बांध राखी बांध दो. उधर कुकीज को टच मत करना. वेरी गुड, ऑल वेरी गुड. राखी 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 मैं तुम्हारी रक्षा जिंदगी भर के लिए करूंगा. राखी राखी राखी. मैं बांधती हूँ. Where is my राखी? मैं बांधती हूँ ना तेरे को राखी. रुक ना. In life, to have a best friend who's also part of your family is like winning the lottery.